हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना चैनल IQpedia में स्वागत है। दोस्तों, बिहार एसएससी इंटर लेवल टाइपिंग के लिए कुछ लेटेस्ट न्यूज़ आया है, उसके ऊपर बात करेंगे। इसका टाइपिंग टेस्ट अब कब तक होने की संभावना है, क्योंकि आज के न्यूज़पेपर में आया है। उसके बाद बात करेंगे कि दारोगा प्रीलिम्स एग्जाम, ASI मेंस एग्जाम और BSSC इंटर लेवल टाइपिंग, क्योंकि सबका जो है अब ये एक अनुमान है कि आपके लगभग सबके एग्जाम्स आपको वही एक साथ ही होंगे 1-2 महीने के अंदर में। तो किस एग्जाम की तैयारी करें, किसको छोड़ें, इस ऊपर पर हमारा आज का ये टॉपिक है मेन। ठीक है, आइए देखते हैं पहले पूरी न्यूज़, उसके बाद हम इन सब एग्जाम्स के ऊपर बात करेंगे कैसे टैकल करें। ठीक है, किस एग्जाम्स को फोकस करें, किसको अभी नहीं करें। ठीक है, अब आप यहाँ पर ये देख रहे हैं कि जुलाई से पहले नहीं निकलेगा BSSC एग्जाम का रिजल्ट। अब ये जुलाई से पहले जो एग्जाम्स आपके मतलब रिजल्ट नहीं आने वाले हैं, जैसे लॉकडाउन से राजभाषा सहायक, उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन बीच में ही रुक गया है लॉकडाउन के कारण से। ठीक है, तो ये सब कारणों से यहाँ पर टोटल 15,000 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था के बीच थी, क्योंकि परीक्षाओं में बैठने वालों की संख्या महज 3,000 से 15,000 के बीच थी। इन सब कारणों से इसका रिजल्ट रुका हुआ है लॉकडाउन के कारण से मेनली। अब यहाँ पर जो हमारा मुख्य चीज़ है, ये तो हो गया आपका उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक सबके लिए। अब हमारा है कि जून से पहले नहीं होगी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट का। देखिए, जून अंत से पहले साफ साफ नहीं दिया है, लेकिन क्लियरली ये है कि जून में होना ही नहीं है। ठीक है, ये आपके जुलाई या अगस्त तक जा सकता है। तो जुलाई अगर हम मान के चलें, अब ये आपके तभी होंगे जब लॉकडाउन की स्थिति सामान्य होगी। यहाँ पर यह भी दिया गया कि प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट भी जून अंत से पहले नहीं हो पाएगी, जबकि यदि लॉकडाउन नहीं लगता तो इसी माह में ले लिया जाता। ठीक है, लगभग 45,000 स्टूडेंट्स करीब यहाँ पर इनको टाइपिंग टेस्ट देना है। बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं इनका लिस्ट जो आएगा। ठीक है, तो अब ये मेन है कि जुलाई में आप मान लीजिए, जुलाई में अब इसका टाइपिंग टेस्ट तभी होगा जब लॉकडाउन की स्थिति सामान्य होगी, कोरोना की स्थिति सामान्य होगी और लॉकडाउन मतलब नहीं लगेगा। ठीक है, तो अब सोचिए कि अगर इनका टेस्ट इस बीच में होता है तो बिहार दरोगा जो मोस्ट अवेटेड प्रीलिम्स एग्जाम्स है 2213 पोस्ट के लिए, देन आपका ESI मेंस हो गया, ये एग्जाम्स हो गए आपके, इन सब का भी एग्जाम सोचिए कि जुलाई अगस्त में ही होगा जब टाइपिंग टेस्ट का डेट आ सकता है। तो इस बीच में आपका ESI मेंस और 2213 का जो प्रीलिम्स दरोगा का है वो भी होने की संभावना प्रबल हो जाएगी। इस केस में हम ये बात करेंगे, देखेंगे कि हमें टैकल कैसे करना है, क्योंकि देखिए टाइपिंग टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके मार्क्स अगर ठीक ठाक आ रहे हैं तो ये भी एक फाइनल स्टेज का रिजल्ट है। ठीक है, टाइपिंग आपका निकल जाएगा, मार्क्स सही है तो आपके मेरिट बन जाएगी, वैकेंसी भी अच्छी खासी है। अब 2213 पोस्ट दारोगा ये भी अपने आप में एक चार्मिंग जॉब है, बहुत अच्छी पोस्ट है, और ESI मेंस भी है। तो देखिए आपको क्या करना है कि 2213 और ESI में बहुत ज़्यादा का फर्क आपको नहीं है कि इसमें सिर्फ आप करंट अफेयर्स को हटा दें। अगर करंट अफेयर्स को ESI मेंस से हटा दें और उसके जगह पर मैथ्स और रीजनिंग आप लगा लें, क्योंकि मैथ्स के 2213 का जो प्रीलिम्स एग्जाम दारोगा का होगा उसमें भी कुछ मैथ्स के क्वेश्चंस पूछेंगे और यहाँ पर करंट अफेयर्स का रेशियो आपका होगा। तो इन दोनों में डिफरेंस करंट अफेयर्स और मैथ्स और रीजनिंग का है। आपको प्रीलिम्स के लिए करंट अफेयर्स पढ़ना ही पड़ेगा, ESI मेंस के लिए मैथ्स रीजनिंग पढ़ना ही पड़ेगा। तो आप टाइम को ऐसे बांधें। अब देखिए, आपको टेंशन लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है कि हमें बिल्कुल नया से पढ़ना पड़ेगा, किन एग्जाम्स को फोकस करें। आपके ये जो भी एग्जाम्स यहाँ पे है, ये असाइनमेंट्स हो गया, दारोगा हो गया, इन सब का लगभग सब कुछ सेम सिलेबस है, बस प्रीलिम्स और मेंस का डिफरेंस है। आपको उसके हिसाब से आपको अपने आप को टाइम को शेड्यूल को बनाएं कि आपको इस टाइम के बीच में आपको टाइपिंग करना है, 2 घंटे या 1 घंटे 3 घंटे जो भी आप टाइपिंग देते हैं, जैसे आपका टाइपिंग का परफॉर्मेंस है उसको करें। उसके बाद आप अलग टाइम बनाएं, क्योंकि देखिए लॉकडाउन में तो आप घर पे ही होंगे, नो डाउट। बहुत ही कम स्टूडेंट्स होंगे जो बाहर जाते होंगे या जॉब वाले होंगे, तो अपने हिसाब से आप टाइम को मैनेज कीजिए और अपना रूटीन बनाइए कि आपको कैसे, जो सब्जेक्ट पे आपको ज़्यादा दिक्कत है उस सब्जेक्ट को पहले आप लेकर के चलें, उसको स्ट्रॉन्ग करें, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन अगर वहाँ पे ज़्यादा आते हैं फिर आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो सिलेबस के हिसाब से देखें और अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन को आप रूटीन के हिसाब से बांटें। 3 एग्जाम्स आपके सामने हैं, इन तीनों एग्जाम्स को आपको जो एग्जाम्स आपके लिए है उन सबको आप टैकल कर सकते हैं और घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी आपका काफ़ी टाइम है, 2 से 3 महीने का टाइम बचा हुआ है मिनिमम लेकर के चल रहे हैं। तो ठीक है, तो इसमें आपको अच्छी तैयारी हो सकती है। आप टाइपिंग भी अगर आप नॉर्मली करते हैं 1 या 1.5-2 घंटे करते हैं, फिर भी आपका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा हो जाएगा। क्योंकि आज देखिए मई अभी मिड में चल रहा है, 20 मई हो गया, 21 मई। ठीक है, तो जून के लास्ट तक बोला है, तो लगभग 1.5 महीना तो कम से कम आप लेकर के चलें टाइपिंग के लिए, तो काफ़ी टाइम है। और एग्जाम्स के भी जो आपके प्रीलिम्स और मेंस एग्जाम्स हैं उसके भी काफ़ी टाइम है, तो इसलिए आप घबराएं नहीं, अपने एग्जाम्स को साथ में लेते हुए टाइपिंग करें और बहुत अच्छे से आपका एग्जाम और टाइपिंग दोनों निकलेगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।